तीन लाग साथ हजार करोड रुपिये खर्च किये जा रहे हैं तीन लाग साथ हजार करोड रुपिये सो साल की सबसे बड़ी महामारी की वज़र से जो रुकावटे आई उसके बावजुद इस अभियान की गती कम नहीं पड़ी इसी निरंतर प्रयास का परणाम है कि साथ दसकों में जितना काम हुआ था उससे दो गुने से अधिक काम देश ने पिछले तीन साल में ही कर दिखाया है ये उसी मानव केंदरीत विकास का उधारण है जिसकी बात मैंने इस बार लाल के लिए से की है हर गर जल जब पहुंचता है तो सबसे अधिक लाब हमारी बैनों को होता है भावी पीडी को होता है कूपोशन के विरुत हमारी लड़ाई मजबूत होती है पानी से जुड़ी हर समस्या की सबसे अधिक बुक्त भोगी हमारी माताय बहने होती है इसलिए इस मिशन के केंद्र में भी हमारी बेहन बेटियां ही है जिन घरों में सुद्ध पेजल पहुंचा है वहाँ अब बहनों का समय बच रहा है परिवार के बच्चों को दूसी जल की वज़े से होने वाली बिमारिया भी कम हो रही है साथियों जल जीवन मिशन सच्चे लोकतंत्र का पुझ्य बापुने जिस ग्राम स्वराज का सपना देखाता उसका भी उत्तम उदार्ण है मुझे आध है जब मैं गुजरात में था तो कच्छ जिले में माताओं बहनों को पाने से जुड़े विकास कारियों का दाइत्वस हों पगया था यह प्रयोग इतना सफल रहा था कि इसे आंतर राष्ट्य स्तर पर एवर्ड भी मिला था आज यही प्रयोग जल जीवन मिशन की भी एहम प्रेणा है जल जीवन अभ्यान सिर्फ सरकारी स्किम नहीं है बलकि इस समुदाय द्वारा समुदाय के लिए चलाई जा रही योजना है साथियों जल जीवन मिशन की सफलता की वज़र उसके चार मजबुत स्तंब है पहला जन्भागिदारी पीपल्स पार्टिसिपेशन दूसरा साजेदारी हार स्टेक होल्डर की पार्टनर्शिक तीसरा राजनीति की इच्छा शक्ति पोलिटिकल विल और चौथा सौशा धनों का पूरा इस्तेवाल अप्टिमाम यूटिलाइजेशन आफ रिसोर्सिस भाई और भेनों जल जीवन मिशन में जिस तरह पंचायतों को ग्राम सभाओं को गाओं के स्थानिय लोगों को शामिल किया गया है जिस तरह उन्हें अनेक जिम्मेदारिया सोपी गई है यह अपने आप में अभुद्पुर्व है हर गड़ पाइप से जल पहुंचाने के लिए जो कारिय होते हैं उसमें गाओं के लोगों का सहीयोग लिया जाता है गाओं के लोग ही अपने गाओं में जल सुरकषा के लिए विलेज एक्षन प्लान बना रहे हैं पानी का जो मुल ने लिया जाता है वो भी गाओं के लोग ही तै कर रहे हैं पानी की टेस्टिंग में भी गाउं के लोग जुड़े हैं, दस लाग से जादा महलाओं को इसकी ट्रेनिंग दी गई है, पानी समिते में भी कम से कम पचास प्रतिशत महलाओं को जगे दी गई है झाल